तो ये हैं जी इंजेक्टर्स, ये हैं होंडा विज़ल 2014 मॉडल के। ये अभी हमने इनके रिंग वगैरह उतार लिए हैं और ये आप देख रहे हैं आगे से बिल्कुल कार्बन से भरे हुए हैं। ये मेरा कैमरा अगर आपको दिखाए तो ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल ब्लॉक है आगे से। तो ये गाड़ी कोड दे रही थी रैंडम मिसफायर का। तो ये सबसे पहले हम इनकी करेंगे अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग। और ये हमारी जो मशीन है ये GDI है और EFI भी करती है। तो ये हमने इनको डब में डाल लिया। तो अभी करते हैं स्टार्ट। ये 10 मिनट के लिए इसको हम अल्ट्रासोनिक करेंगे, अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग होगी इससे जो इसका नीचे कार्बन है ये सब निकल जाएगा, साफ़ हो जाएंगे नीचे से। ये इनको हम करेंगे 10 मिनट के लिए। अल्ट्रासोनिक से जो हमें बेसिक फ़ायदा है वो है इसके जो आगे होते हैं इंजेक्टर के आगे पॉइंट्स होते हैं स्प्रे के, वो अक्सर कार्बन की वजह से ब्लॉक हो जाते हैं। तो अल्ट्रासोनिक से ये जो पॉइंट्स होते हैं ये खुल जाते हैं। तो ये अभी देख सकते हैं ये कंप्लीट हो गया। तो अब हम इनको निकालते हैं और फिर आपको चेक करवाते हैं। ये बिल्कुल माशाल्लाह अल्ट्रासोनिक कंप्लीट हो गई है। तो ये देखें कि ये भी निकाल रहे हैं और मेरा कैमरा थोड़ा सा आपको दिखाए तो ये देखें बिल्कुल साफ़ हो गए, बिल्कुल माशाल्लाह साफ़ हो गए ये। अब हम इनका करेंगे स्प्रे टेस्ट। ये बेसिकली एक टेस्ट तो नहीं हम इसे कहते, इसे हम चलाते हैं 5000 RPM पे इन इंजेक्टरों को। इनमें से केमिकल जो होता है ना, इनको हम फ्लश करते हैं सबसे पहले 5000 RPM पे। ये अभी आप देख रहे हैं, अभी ये स्टार्ट होगा 5000 RPM पे। इनके ऊपर भी एक होता है फ़िल्टर, जो अक्सर फ्यूल पंप के कार्बन की वजह से अक्सर उसमें भी आती है, कार्बन आ जाती है। तो ये हम पहले सबसे पहले इन्हें 5000 RPM पे स्प्रे करेंगे। ये 5000 पे ताकि इनमें जो भी कोई कार्बन वगैरह रह गए तो वो ये केमिकल निकाल देगा। फ्लशिंग इनकी होगी है। अब हम इन्हें करेंगे टेस्ट। लीकेज सबसे पहले हम टेस्ट करेंगे इनकी कि कोई इंजेक्टर लीक तो नहीं है। तो सबसे पहले 10 सेकंड के लिए चलता है। तो अभी ये होगा 1 मिनट के लिए लीकेज टेस्ट। अब ये 54 सेकंड का रह गया टेस्ट और ये देखें कोई लीकेज नहीं है इनमें। अगर लीकेज होगी तो ये यहाँ पे सामने ड्रॉप बन जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा, लेकिन इनमें कोई ड्रॉप नहीं है। अभी इनको हम 1 मिनट के लिए चलने देंगे, फिर हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे। अभी 5 सेकंड का रह गया, लीक इनमें से कोई भी नहीं है। टेस्ट कंप्लीट हो गया और अभी ये प्रेशर रिलीज़ हो रहा है। तो थोड़ा सा वेट करेंगे, तो नेक्स्ट टेस्ट करते हैं। लीकेज टेस्ट कंप्लीट हो गया। अब हम इसका करेंगे इंजेक्शन क्वांटिटी टेस्ट। अब ये देख रहे हैं चारों एक ही डायरेक्शन में स्प्रे कर रहे हैं। तो ये होगा 10 सेकंड के लिए। ये आप देख सकते हैं ये 10 सेकंड के लिए हुआ है। तो ये सारे इक्वली स्प्रे कर रहे हैं 5 ml चारों। अब इसका ये लास्ट टेस्ट है ऑटो मोड पे। इसमें 3 मोड हैं और तीनों में टेस्ट करेगा। देख रहे हैं सारे एक लेवल पे हैं। जो सबसे पहले टेस्ट किया था उसमें ऊपर नीचे थे 5000 RPM पे। अब ये कह रहा है चेक फ्यूल इंजेक्शन लेवल। अब ये ऑटो मोड में ना आइडियल स्पीड टेस्टिंग है। जब गाड़ी खड़ी होती है ना आइडियल पे, उसमें है ये। आइडियल पे भी चारों बिल्कुल सेम काम कर रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं है इसका, बिल्कुल एक्यूरेट है। ये आइडियल पे टेस्ट था, चेक फ्यूल इंजेक्शन लेवल। ये भी चारों एक्यूरेट है, कोई फ़र्क नहीं है इनमें, बिल्कुल माशाल्लाह ठीक है। ये चारों का लेवल सेम है। ये अब हाई स्पीड पे टेस्ट है। ये तकरीबन 8000 RPM होता है गाड़ी का और ये 8000 RPM पे टेस्ट कर रहे हैं। और ये भी देखें ये 8000 RPM पे बिल्कुल स्टेबल है। ये स्पीड अप डाउन टेस्ट है।
ये अब इसमें 800 आरपीएम से स्टार्ट हो गया, 8000 आरपीएम पे जाता है और फिर नीचे आता है आरपीएम, फिर ऊपर जाता है। इसी तरह ये 2-3 राउंड लगाता है 800 से 8000 तक। ये भी इसका टेस्ट कंप्लीट हो गया, बिल्कुल कंप्लीट हो गया है, सारे टेस्ट हो गए हैं। अब ये भाई ने गाड़ी में लगा के वीडियो भेजी है। ये गाड़ी माशाल्लाह स्टार्ट है, उन्होंने वीडियो भेजी थी। तो एक्सीलेटर दे रहे हैं। ये थी हमारी वीडियो होंडा विज़ल के इंजेक्टरों के ऊपर। तो इंशाल्लाह दुआ में याद रखें, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में अगर किसी किस्म की कोई मिस्टेक हुई हो तो उसे इग्नोर करें और सपोर्ट करें हमें। इंशाल्लाह नेक्स्ट भी आपके लिए ये अच्छी वीडियो लेके आया करेंगे। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपको फॉल्ट पे काम करके बताएं, आपको दिखाएं, आपकी भी नॉलेज में इजाफा हो इंशाल्लाह। तो मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सपोर्ट करें, हमें लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।